من اسمه دواء وذكره شفاء. الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نقمه العادون ولا يعدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ اس سے بلند صلوات ہو سکے گی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مغفرت اور دعاؤں کی قبولیت حاجات کی برابری کے لیے مولا کی بارگاہ میں حاضری اور یہاں سے لوٹیں تو پربار لوٹیں اور بہت کچھ لے کر جائیں اس کامیابی کے لیے بلند تر صلوات میں نے آپ کے سامنے سورہ مبارکہ ابراہیم کی آیت نمبر 5 تلاوت کی ہے جو احباب روزانہ تشریف فرما ہو رہے ہیں آج یہ خمسے کی تیسری مجلس ہے وہ جانتے ہیں کہ ہم نے ان 5 مجلسوں میں اصول دین کو عنوان گفتگو قرار دیا ہے توحید پر اور عدل الہی پر گزشتہ 2 دنوں میں بات ہو چکی ہے اور آج کا موضوع ہے نبوت اور کل کا موضوع یقیناً امامت اور پھر قیامت تو ویسے ہی آخر میں آئے گی اور 5ویں مجلس کا عنوان قیامت ہوگا البتہ میں آپ کو ڈرانا نہیں چاہتا کہ آپ 5ویں مجلس میں نہ آئیں اس لیے کہ 5ویں میں قیامت آئے گی نہیں یقیناً موضوع اور مفہوم قیامت کو بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی عزیزو بہت طویل گفتگو مطلب نہیں ہے جو احباب کل اور اسے گزشتہ روز موجود نہیں تھے ان کے لیے صرف چند جملے کہوں گا کہ عقیدہ توحید تمام عقائد کی بنیاد ہے یعنی اگر میں سرکار دو جہاں کو مانتا ہوں میں مولا علی کو مانتا ہوں اور میں اللہ کو نہیں مانتا تو میرا ماننا ہے نبی اور علی کا ماننا نہیں ہے لہذا سارے عقائد کی بنیاد جو عقیدہ بنے گا وہ عقیدہ توحید ہے پھر ہم اللہ بھی وہ مانتے ہیں جو ظالم نہیں ہے ہم اللہ اسے مانتے ہیں جو عادل ہے تو عقیدہ توحید کے فوراً بعد جو ہمارا دوسرا عقیدہ سامنے آئے گا وہ ہے عقیدہ عدل اللہ کی صفات
यूं तो अनगिनत हैं, गिनती गिने तो हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। हर मखलूक अल्लाह की सिफत भी है, लिहाजा हम अल्लाह की सिफात को गिन नहीं सकते। मगर इन तमाम सिफात में जो सिफत सरदारी करती हुई नज़र आती है, जो सिफत सरदारी करती हुई नज़र आए, वो सिफत अदल है। यानी अल्लाह करीम है, सत्तार है, गफ़ार है, कहार है, जब्बार है, जबरूत है, और उसके अदल को हम ना समझ पाएँ तो ये सारी उसकी सिफात नामफूम हो जाएंगी। लिहाजा सिफत अदल उसकी तमाम सिफात पर हाकिमियत करती नज़र आएगी। वो आदिल है और उसकी अदल का तकाजा ये है, उसकी अदल का तकाजा ये है कि वो अपनी मखलूक को तनहा न छोड़े। मैं लफ्ज़ों को और बेहतर करता हूँ कि जब अदल का तकाजा जजा व सज़ा है, ये लफ्ज़ अदल तो मेरे और आपके लिए बहुत मानूस है ना, हम बर सग़ीर वाले तो अदालत को जानते हैं ना, अदालत जहाँ फैसले होते हों, जहाँ हक मिलने की बात होती हो, जहाँ इंसाफ की फराहमी का तस्करा होता हो। तो जब किसी को सज़ा दी जाए और जब किसी को जजा दी जाए, किसी को इनाम दिया जाए या किसी को सज़ा दी जाए, तो ये मुमकिन और माकूल ही नहीं है कि जजा व सज़ा से पहले उसे समझाया ना जाए, उसे पढ़ाया ना जाए, उसकी रहनुमाई ना की जाए, उसे ये ना बताया जाए कि ये करने से तुम्हें ये फ़ायदा होगा और ये करने से तुम्हें ये नुकसान होगा। जब तक उसे ये ना बताया जाए, उस वक्त तक फिर क़यामत का मतलब समझ में नहीं आएगा। यानी कैसी जजा भाई, जब हमें पता ही नहीं था कि ऐसा करने से ये फ़ायदा होगा, उसे तो फ़ायदा हो गया, हमें पता होता तो हम भी ये काम कर लेते, हमें भी फ़ायदा हो जाता। तो अब अल्लाह की तरफ से जब तक अच्छी बातों और बुरी बातों की तरफ रहनुमाई ना की जाए, मेरी मुराद ये है कि ये ना बताया जाए कि नेकियां क्या हैं और ये ना बताया जाए कि नेकियों को छोड़ने से जो बुराइयां आएंगी वो क्या हैं, उससे पहले जजा व सज़ा का कोई मतलब नहीं है। अब ये जो बताना है ना, ये समझाना है, ये कोई पढ़ाए ना आकर हमें, हमें समझाए ना कि ऐसा करोगे तो ये होगा और ऐसा करोगे तो ये होगा, उस पढ़ाने वाले को नबी कहा जाता है। उस सिखाने वाले को, तवज्जो है हज़रात की, उस सिखाने वाले को नबी कहा जाता है। अगरचे अल्लाह ने हमें दो तरह के हादी दिए हैं, एक हादी बातनी है और एक हादी जाहिरी है। एक हादी हमारे साथ साथ आया है जिसे अक्ल कहा जाता है, और एक हादी अल्लाह भेजता है जिसे नबी रसूल इमाम कहा जाता है। अगर बातनी हादी कार फरमा ना हो, कारगर ना हो, काम ही ना करता हो, तो जाहिरी हादी फायदा नहीं पहुंचाएगा। भाई मजलिसी जुमला कह देता हूं, अगर अक्ल ना हो तो अली कैसे समझ में आएगा? अगर अक्ल ना हो तो नबी कैसे समझ में आएंगे? नबी और अली समझ में ही उसे आएंगे जिसके यहां पहले अक्ल पाई जाती है। अब मैं जो नबी और अली को नहीं समझते, उनको यह कहने का हकदार हूं ना कि वह अक्ल ही नहीं रखते। सबसे बड़ी बुराई नबी और अली के दुश्मनों की है ही ये कि उनके यहां अक्ल नहीं है। तो अक्ल बातनी हादी, और इस बातनी हादी को फायदा पहुंचाने के लिए अल्लाह ने जो हादी करार दिया है वो नबी की सूरत में। अच्छा, ये बात कल आना चाहिए और कल आएगी, तौफीक हुई और अल्लाह ने करम किया अपना और मौला रजा ने इजाज़त दी, तो कि नबूवत के ततम्मे को, नबूवत की तशरीह को, नबूवत की तफसीर को इमामत कहा जाता है। यानी जो काम नबी लेकर आए हैं, उस काम को हर जमाने में जमाने के हिसाब से सजाकर पेश करना, ये इमाम का काम। लिहाजा इमाम तसलसुल नबूवत, यानी वो नबी नहीं है, वो इमाम है। नबी की जगह आने वाला जरूरी नहीं है कि वो नबी ही हो,
اگر نبی کی جگہ آنے والا نبی ہے تو پھر یہ خلافت کا کیا مطلب ہے؟ یعنی نبی کی جگہ بیٹھنے والے کو خلیفہ تو مان لیا، توجہ ہے، مگر نبی کی جگہ بیٹھنے والے کو امام نہیں مانتے ہو. تو نبی کی جگہ بیٹھنے والا وہ ہے کہ جو نبی کے پیغامات کی ہر زمانے میں تشریح کرتا ہو اور زمانے کے حساب سے سمجھاتا ہو، اسے امام. یہ کل کی گفتگو ہے. اب وہ جو ظاہری ہادی ہے جسے نبی کہا جاتا ہے، تو اب بحث ہمارے زمانے میں جب کریں گے تو پھر اس گفتگو میں بھی تقسیم ہوگی، میری گفتگو تقسیم ہوگی. اگر یہ حضرت نوح کے زمانے میں گفتگو ہو رہی ہوتی، یہ حضرت ابراہیم کے زمانے میں گفتگو ہو رہی ہوتی، تو پھر نبوت کی گفتگو میں ہماری بحث تقسیم نہ ہوتی. اور وہ کون سی تقسیم ہے؟ نبوت عامہ اور نبوت خاصہ. اب میری مشکل یہ ہے کہ میں جہاں مجلس پڑھ رہا ہوں، وہاں جہاں میری طرح زائرین محترم تشریف فرما ہے، وہاں علماء کرام کا بھی مرکز ہے یہ جگہ، یہ حوضہ علمیہ ہے. لہٰذا مجھے اپنی گفتگو میں مجلس کا رنگ بھی رکھنا ہے اور مدرسے کا ڈھنگ بھی رکھنا ہے. صلوات پڑھنے ذرا محمد والے. تو اب ایک بحث، ایک عنوان بنے گا نبوت عامہ، اور ایک تقسیم ہوگی گفتگو نبوت خاصہ. نبوت عامہ میں حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک سب نبیوں کا تذکرہ جب ہوگا تو وہ نبوت عامہ ہے، اور جب صرف ہمارے نبی کی بات ہوگی تو وہ نبوت خاصہ ہے. لہذا ہمیں ہمارے نبی کی نبوت سمجھنے کے لیے بہرحال نبوت عامہ کی طرف بھی توجہ کی ضرورت ہے. یعنی تمام انبیاء، سارے نبی، تمام نبی جو اس دنیا میں آئے ہیں، ان کی نبوت کا اثبات ہو جائے تو پھر ان نبیوں کے سردار کو سمجھنا آسان ہو جائے گا. ان سارے نبیوں کے سردار کی گفتگو نبوت خاصہ کی گفتگو. غرض بات میری مقدماتی ایک منزل تک پہنچی. ایک صلوات اور ہدیہ کریں نبی اور آل نبی کو. اس سے بلند صلوات. تو یہ نبوت عامہ کی گفتگو اگر مجھ پہ روشن ہو جائے تو نبوت خاصہ کی گفتگو. اب آپ نے اندازہ کیا، مجھے تھوڑا سا حق دیجئے کہ 45-50 منٹ کی گفتگو میں نبوت عامہ، جس میں 1,23,999 پیغمبروں کا تذکرہ ہے، اور نبوت خاصہ جس میں ہمارے نبی کا ایسا ذکر ہے کہ سارے نبیوں کے ذکر کو ایک جگہ کر لیا جائے تو نبی کی زندگی کا ایک دن بنتا ہے. جی اگر سارے نبیوں کی زندگی، اچھا میں آپ کی سماعتیں کچھ بہتر ہوئی ہیں تو ایک جملہ اور کہہ دیتا ہوں، جو سارے نبیوں کے معجزے تھے وہ ہمارے نبی کا معجزہ نہیں تھا. یعنی سارے نبیوں کے 1, 2, 4, 6 نہیں، ہزاروں معجزات ایک طرف اور ہمارے نبی کی زندگی ایک طرف، تب بھی سارے نبیوں سے غالب زندگی نظر آتی ہے. مجھے پھر نقن صاحب کا جملہ یاد آ گیا ہے، جب ہم آیت اللہ جوادی عاملی سے استفادہ کرتے ہیں اور کرنا چاہیے، تو علامہ سید علی نقی نقن اللہ مقامو سے استفادہ کیوں نہ کریں. جی دقت اور جو ذوق ہے ہمارے یہاں کا ہے، وہ ذوق بہرحال انفرادیت رکھتا ہے. نقن صاحب فرماتے ہیں کہ جو سارے نبیوں، مثلا سارے نبیوں کے معجزے کیا تھے؟ حضرت داؤد لوہے کو نرم کر دیتے تھے، حضرت داؤد کا لہن، اور آپ اپنی گفتگو سے اور آپ اپنے لہن سے لوگوں کو متاثر کرتے تھے. حضرت عیسیٰ مردوں کو زندہ کرتے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں عصا تھا، اس سے حضرت موسیٰ نے بہت سے معجزے دکھائے، نیل میں رستہ بنایا، پتھر سے چشمہ نکالا. ایسے ہی ہے، جادوگروں نے جب سانپ پھینکے تو انہوں نے اپنی لکڑی، اپنا عصا پھینک دیا اور وہ اژدہا بن گیا. تو حضرت موسیٰ کے یہ معجزے، حضرت ابراہیم کے وہ معجزے، سارے نبیوں کے جو معجزے تھے، اب نقن صاحب کا جملہ، سارے نبیوں کے جو معجزے تھے وہ ہمارے نبی کے مشغلے تھے، وہ معجزے نہیں تھے ہمارے نبی کے. اس لیے کہ انبیاء کرام کے سارے معجزے افعال تھے، افعال، فعل. فعل زمانے کا محتاج ہوتا ہے، زمانہ بدلے گا وہ فعل بھی کام کرنا چھوڑ دے گا.
असाए हजरत मूसा अगर आज कहीं किसी म्यूजियम में मिल जाए तो मार के दिखाइए किसी दरिया पे वो रास्ता बनाएगा या नहीं। इसलिए कि वो जमाना उस फेल के साथ और वो फेल उस जमाने के साथ था, वो फेल खत्म हुआ, जमाना खत्म हुआ तो वो फेल भी खत्म हो गया, ऐसा ही है। लेकिन हमारे नबी का मौजजा फेल नहीं है, तवज्जो है, जो जमाने का मोहताज हो जाए, जो जमाने का पाबंद हो जाए। हमारे नबी का मौजजा इल्म है और इल्म जमाने का मोहताज नहीं होता, जमाना इल्म का मोहताज होता है। सलवात हदिया कर दे मोहम्मद حضرت نبی مکرم کا معجزہ علم کہ جو خود قرآن کی شکل میں ہمیں نظر آتا ہے۔ جب نبوت سرکار کی قیامت تک رہے گی تو نبی کا معجزہ بھی تو قیامت تک رہے گا۔ تو آج قرآن مجید ہمارے درمیان موجود ہے اور قرآن سینہ چوڑا کر کر کے کہتا ہے، سینہ ٹھوک ٹھوک کے کہتا ہے کہ اگر تم قرآن کو نہیں مانتے ہو اور نبی کی نبوت کو نہیں مانتے ہو تو پھر 10 سورے ایسے لکھ لاؤ جیسے یہ 114 سورے ہیں۔ پھر قرآن نے رحم فرمایا، اللہ نے رحم کیا کہ 3 سورے لکھ کر لے آؤ، پھر اور مہربانی فرمائی کہا 1 سورہ ہی لکھ کر لے آؤ، پھر ایسا کرم کیا کہا 1 آیت ہی قرآن جیسی لکھ کر لے آؤ۔ 1400 سال سے قرآن آوازیں لگا رہا ہے کہ اگر تم نبی کی نبوت کو نہیں مانتے، نبی کے معجزے کو نہیں مانتے تو قرآن جیسا قرآن لکھ کر لے آؤ، 10 سورے، 3 سورے، 1 سورہ، 1 آیت ہی لکھ کر لے آؤ۔ یہ اتنے بڑے بڑے خرچے کرنے والے لوگ، اتنے بڑے بڑے بجٹ پاس کرنے والے لوگ مسلمانوں کے خلاف، انہیں مصیبت کیا آئی ہے؟ دنیا بھر کے عربی ادیبوں کو ایک جگہ بٹھا دیں، انہیں مہینے بھر کی تنخواہ دے دیں اور ان سے کہو ایک مہینے میں 1 سورہ تو لکھ دو۔ لیکن عزیز و عجیب منظر ہے، اس موقع پر مجھے توفیق ہوئی عسکری صاحب ایک اشرہ پڑھنے کی نہج البلاغہ کی عظمت پر۔ خود نہج البلاغہ ہے کیا، وہ چھپ بھی گیا ہے، بہرحال طالب علمانہ گفتگو ہے اس میں۔ تو میں جب اس کی تیاری کر رہا تھا تو علی گڑھ یونیورسٹی کے ایک پروفیسر گنگوی کا ایک مقالہ میں نے پڑھا۔ وہ اپنے مقالے میں لکھتے ہیں کہ میں عربی ادب کا استاد اپنی کلاس لے رہا تھا تو ایک شاگرد نے کھڑے ہو کر مجھے آواز دی اور کہا، استاد قرآن کا 1400 سال سے ایک دعویٰ ہے کہ قرآن جیسا کوئی کلام ہی نہیں لایا جا سکتا، تو آپ بھی ادب کے استاد ہیں، آپ بھی عربی ادب کے استاد ہیں، دنیا جہان سے عربی ادیبوں کو جمع کر لیجئے اور 1 سورہ ہی لکھ دیجئے تاکہ قرآن ہارے، مسلمان ہاریں اور غیر مسلم جیت جائیں۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ میں نے اس طالب علم کو جو جواب دیا وہ یہ دیا کہ خبردار، آئندہ ایسا سوچنا بھی نہیں، توجہ، خبردار آئندہ ایسا سوچنا بھی نہیں ہے۔ قرآن کا ایک چھوٹا بھائی ہے جسے نہج البلاغہ کہتے ہیں، دنیا نہج البلاغہ کا جواب نہیں لا سکتی تو قرآن کا جواب کیا ہے؟ یہ ایک بات آئی اور میں نے آپ کے سامنے رکھ دی کہ قرآن کا خود محافظ اگر کوئی کلام ہے نا، محافظ قرآن اگر کوئی کلام ہے تو وہ مولا علی کا کلام نہج البلاغہ ہے۔ علی قرآن کے ساتھ ایسے کھڑے ہوئے ہیں کہ مجال نہیں ہے کسی کے کہ قرآن کی طرف ٹیڑی آنکھوں سے دیکھے۔ قرآن کی حفاظت کا ایک روشن عنوان مولا کائنات کا کلام نہج البلاغہ ہے۔ ایک صلوات ہدیہ کر دیں نبی، تھوڑا تھوڑا سا آگے آئیں گے، ایک صلوات پڑھتے ہوئے تھوڑا سا زحمت فرمائیں، ایک اور صلوات پڑھیں تھوڑا سا زحمت فرمائیں۔ اور بلند صلوات، اور بلند صلوات۔ بات بہت روشن ہے، نبوت عامہ میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ تک کے نبیوں کا جب تذکرہ ہوگا تو وہ نبوت عامہ ہے۔ اب نبوت عامہ اگر ہمیں سمجھ میں آ جائے نا تو نبوت خاصہ بھی سمجھ میں آ جائے، یعنی میں لفظوں کو یوں کہوں کہ اگر انبیاء ما سلف کے کمالات میں نے سمجھ لیے تو پھر یہ سمجھنا آسان ہو جائے گا کہ ان کا سردار کیسا ہوگا۔ مثلاً قرآن مجید میں سب سے زیادہ فضائل، کمالات، معجزات
विलायत तकवीनी सलवात पढ़े जरा मोहम्मद वाले। अगर उसका बयान किसी नबी के साथ जुड़ा हुआ है ना तो हजरत ईसा है। मुर्दों को जिंदा करना भाई जी, कोढ़ के और बरस के मरीजों को शिफा देना जी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम परिंदों के को ज़िबह करके मुख्तलिफ चोटियों पर, पहाड़ियों की चोटियों पर उनके गोश्त को रख देते हैं और फिर आवाज़ लगाते हैं और वो सब ज़र्रात गोश्त के उड़ते हुए आते हैं और चोंच से जुड़ना शुरू हो जाते हैं, फड़फड़ाता हुआ परिंदा बन जाता है। ये नबियों के मौजज़े। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खातिर एक छोटे से बच्चे का बोलना, बात करना और गवाही देना, ये सारे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात, इन सारे मौजज़ात को अगर एक जगह कर लें और फिर सबसे आखिरी नबी यानी नबी आखिर से पहले हज़रत ईसा की ज़िंदगी के ऊपर गौर करें तो जितने मौजज़ात हज़रत ईसा और उनकी वालदा से मुतालिक कुरान मजीद में बयान, खुद हज़रत ईसा माँ की गोद में बात कर रहे हैं और माँ की गोद में फरमा रहे हैं कि मैं नबी हूँ, मुझे अल्लाह ने किताब देकर भेजा है। अब वो नबी के जो अपने सारे कमालात बयान कर जाए, वो अगर ये कहता हुआ नजर आए, वह मुबशिरन बे रसूलिन याती मिन बादी इस्मुहु अहमद, मैं साहेब कमाल नबी तुम्हें एक नबी की बशारत देता हूं जो मेरे बाद आने वाला है। सलवात पढ़ने जरा नबी की रात। तो फिर समझ में आती है ना बात के हजरत ईसा जब इस कमाल पर हैं तो ईसा जिनकी बशारत दे रहे हैं उनका कमाल क्या होगा। तो मैं तो यह समझा हूं कि अल्लाह ने नबियों का तस्करा कुरान मजीद में इसलिए भी किया है ताकि सारे नबियों को समझने के बाद हमें नबी समझ में आने लगे। असल मतलब तो हमें नबी समझाना था, असल मतलब तो यह था कि मेरे मुस्तफ़ा से आशना हो जाओ मेरे, मगर मेरे मुस्तफ़ा से आशनाई के लिए मैं तुम्हें इन सारे नबियों के साथ जोड़ देता हूँ। अजीज़ो कुरान मजीद में उन्हीं 24 नबियों का जिक्र है जिन नबियों का जिक्र कुरान नाजिल होने से पहले हजरत अबू तालिब ने अपने दीवान में कर दिया था जी। फिर ये कुरान में बाद में आया है, हजरत अबू तालिब ने पहले तस्करा कर दिया है। अब जो हजरत अबू तालिब का कलमा ढूंढ रहे होते हैं ना, मुझे उन पे ताज्जुब है। तुम अबू तालिब का कलमा ढूंढते हो, कलमा अबू तालिब को ढूंढता है। सारे नबियों में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कमाल, फिर हजरत मूसा से मुतालिक जो मैंने आयत आपके सामने तिलावत की, उस आयत में अल्लाह इरशाद फरमा रहा है वलकद अरसलना मूसा बे आयातना बे तहकीक, हमने मूसा को अपनी निशानियों के साथ भेजा है। अब थोड़ा सा जरा कमर कस के बैठिएगा, मैं थोड़े फजाइल पढ़ना चाह रहा हूं। लकद अरसलना मूसा बे आयातना, और हमने मूसा को, ये सूरह मुबारक इब्राहिम है आयत नंबर 5 है, लकद अरसलना मूसा बे आयातना, हमने मूसा को भेजा है। अच्छा, भेजा अल्लाह ने है, इसका मतलब है मूसा यहां के नहीं थे, ये कहीं से आए थे। निकाला जाना और है, भेजा जाना और है। जिसे निकाला जाता है वो और होते हैं, जिसे भेजा जाता है वो और होता है। निकाला उसे जाता है कि जिससे अब कोई काम नहीं है, वो अहल नहीं है, वो नाकाम है, वो नाकारा है, और भेजा उसे जाता है जिससे कोई काम बाकी रह गया है। अच्छा, निकाले जाने वाले तो कौन कौन है, मैं इसमें क्यों खामखा आपके मिजाजों को खराब करूं, मगर इतना जरूर है कि यह अब हम पर है कि हम निकाले हुए के साथ हो जाएं या भेजे हुए के साथ हो जाएं जी। भेजे हुए कौन कौन है, वो सारे नबी हैं। निकाला जाने वाला कम से कम शैतान तो है, शैतान को अल्लाह ने निकाला है, नबियों को अल्लाह ने भेजा है। अच्छा, भेजना खुद पैगाम है कि किसी काम पर भेजा है जी। भेजना भाई, बहुत सारे लोग यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं या आपके साथ हो रहा होगा, होता होगा, बेगम साहिबा आपसे कहेंगे जाके टमाटर ले आइए, जाके ज़रा तरकारी, मुझे कुछ हंडिया चढ़ानी है, कुछ सब्ज़ी ले आइए,
और बाहर जाने के बाद ये भूल जाएं, बाहर जाने के बाद ये भूल जाएं। एक सलवात पढ़ते हुए थोड़ा थोड़ा सा आ गया, आप भी आ गए, तशरीफ लाइएगा, तशरीफ लाइएगा, थोड़ा थोड़ा सा आप भी जहमत फरमाएं आगे आने। अच्छा नहीं, सलवात थोड़े थोड़ा तो बुलंद दिया करें, बड़ी बुलंद आवाज। और पढ़ लीजिए, और पढ़ लीजिए सलवात। बस कुछ देर में आपसे कुछ बात करना चाह रहा हूँ। लकद अरसलना मूसा, हमने मूसा को भेजा है आयात के साथ, हमने भेजा है, भेजने वाला अल्लाह है। जो भेजता है ना वो तैयारी के साथ भेजता है, वो पढ़ाकर भेजता है, वो समझाकर भेजता है, भेजा है निकाला नहीं है। तो जब भेजा है तो तैयार करके भेजा होगा ना, तो भेजने वाला हई भी है, भेजने वाला आलिम भी है, भेजने वाला कादिर भी है। तवज्जो है, भेजने वाला कादिर भी है, भेजने वाला हई भी है, भेजने वाला आलिम भी है। तो जिसे भेज रहा है उसे ये मुल्ला क्यों कहता है, इसे लिखना पढ़ना नहीं आता। जब वो आलिम की तरफ से भेजा गया है तो फिर वो ऐसा ही होगा जैसा उसने सजाकर भेजा होगा। अब मुझे मुझे नबी का एक फरमान याद आ रहा है, सरकार फरमाते हैं, या अली ज़य्यनकल्लाह बिज़्ज़ुहदे फिद दुनिया व हुब्बुल मसाकीन। या अली, अल्लाह ने तुम्हें दो चीजों से सजा कर भेजा है। तवज्जो है, थोड़ा गर्दन हिलाइए। या अली ज़य्यनकल्लाह बिज़्ज़ुहदे फिद दुनिया व हुब्बुल मसाकीन, अल्लाह ने दो चीजों से तुम्हें सजा कर भेजा है। तुम दुनिया में जाहिद हो और मिस्कीनों से प्यार करते हो। मिस्कीनों से प्यार करने वाला तुम्हें बनाया है और दुनिया तुम्हें पसंद ही नहीं है, दुनिया के तुम जाहिद हो, दुनिया से तुम्हें कोई सरोकार ही नहीं है। हजरत मालिक अश्तर मौला अली के जमींदार साहबी थे, पैसे वाले साहबी थे, हैसियत वाले साहबी थे हजरत मालिक अश्तर। वो फरमाते हैं कि जब मैं अली का मिस्कीनों से प्यार देखता था, जब मैं अली का मिस्कीनों से प्यार देखता हूं तो मेरा दिल करता है काश मैं भी मिस्कीन होता। जो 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 प्यार अली का मिस्कीनों के साथ, तो ये सजाकर, ये सजकर आने वाले लोग हैं। खुद सरकार ने फरमाया, अद्दबनी रब्बी सुम्मा अरसलनी, अल्लाह ने पहले मुझे तरबियत दी है फिर मुझे भेजा है। कहीं फरमाया अल्लमनी रब्बी सुम्मा अरसलनी, अल्लाह ने पहले मुझे इल्म दिया है फिर मुझे भेजा है। तो ये वहां से पढ़कर आए, अर रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान, रहमान जिसने कुरान पहले पढ़ाया है इंसान को बाद में खल किया है। ये कौन सा इंसान है जो खल्क होने से पहले पढ़कर आया है? हम तो सरकार की बात कर रहे हैं, नबी मुकर्रम की अजमत की बात हो रही है। इस घराने का तो बच्चा बच्चा वहां से पढ़कर आया है, ये सारा घराना वहां से पढ़कर आया है। न जाने क्या हजरत मोहम्मद हनफिया ने इमाम हसन से इमाम हुसैन के लिए फरमाया कि इमाम हसन ने फरमाया, अल्लाह अकबर, इन्ना अखिल हुसैन कद आलमुना इल्मा, ए मोहम्मद सुनो, मेरा भाई हुसैन हम सबसे बड़ा आलिम है। वह अस्कनो अस्कलोना हिलमा, और हिलम और बुर्दवारी में हम सबसे ज्यादा सकील है। वह अकरबुना मिन रसूलिल्लाह रहमा, और मेरा भाई हुसैन रसूलुल्लाह की निस्बत हम सबसे ज्यादा कुर्ब रखता है। काना युकरउल वही कबला ही उन तक, हुसैन ने कुरान नाजिल होने से पहले कुरान पढ़ लिया था। काना फकीहन कबला युखलक, हुसैन दुनिया में आने से पहले फकीह थे। ये मौला हुसैन के फजाइल हैं जो इमाम हसन बयान फरमा रहे हैं।
इनके नाना का मकाम क्या होगा, इनके नाना की अजमत क्या होगी, लिहाजा ये वहां से भेजे गए हैं। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वहां से भेजा, क्या देकर भेजा, बे आयातना, निशानियां। कौन कौन सी निशानियां? हजरत मूसा के पास जो रोशन निशानी है वो असाए हजरत मूसा है। नील पर मारा, रास्ता बन गया, पत्थर में मारा, चश्मे बन गए जी, जादूगरों के सामने फेंका, अजदहा बन गया। हजरत मूसा का असा, ये लंबा भी हो जाता था, ये छोटा भी हो जाता था। जब हजरत मूसा इससे कहते थे कि लंबा हो जा तो ये लंबा हो जाता था, जब फरमाते थे छोटा हो जा तो ये छोटा हो जाता था। ये हजरत मूसा से बातें भी करता था, ये बोलता भी था हजरत मूसा से। मैं हुजूर एक जगह तकरीर कर रहा था कि जुल्फकार मौला अली से बातें करती थी जी, आयतुल्लाह अली अकबर अन्नाहवंदी ने अल अबकरियुल हसान के अंदर एक पूरा बाब कायम किया है कि जब हजरत इमाम मेहदी अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ तशरीफ लाएंगे तो हजरत के साथ जो तबर्रुकात होंगे उनमें से एक जुल्फकार भी होगी। और फिर जुल्फकार के बारे में जो उन्होंने लिखा तो उसमें यह भी लिखा कि जुल्फकार मौला अली से बातें करती थी, लंबी भी हो जाती थी, छोटी भी हो जाती थी। तो मैं एक जगह तकरीर करके ये वाली गुफ्तगू करके जरा मेंबर से उतरा तो शाह साहब एक साहब रुक खड़े हो गए, कहने लगे मौलाना क्या बातें बता रहे थे आप, आज जदीद जमाना है, लोहा भी बोलता है क्या? आप कह रहे थे कि लोहा बोलता है। मैंने कहा नहीं भाई, आपका कसूर नहीं है, जिस जमाने में इंसान इंसान की बोली ना समझता हो वहां तुम्हें जुल्फकार की बोली कैसे समझ में आएगी। यहां तो इन्हेतात इतना है, जवाल इतना है कि यहां इंसान की ही कदर नहीं रही तो फिर जुल्फकार की और असाए मूसा की क्या कदर होगी। लिहाजा ये मौजजात हजरत मूसा के पास। अच्छा क्यों? अनअखरिज कौमका मिनद्दुलमात इलन्नूर, आयात क्यों देकर भेजी? ताकि तुम अपनी कौम को जुल्मतों से निकाल के नूर की तरफ ले आओ। और क्या करो? वज़क्किर हुम बिअय्यामिल्लाह, और अल्लाह के अय्याम अपनी कौम के सामने दोहराओ। अल्लाहु अकबर, आपका मेरा दिन तो समझ में आता है, अल्लाह के दिन का क्या मतलब है? और कुरान कह रहा है कि अल्लाह के दिनों को दोहराओ। अल्लाह के दिन कौन है? वो कौन है जिन्हें कुरान ने अल्लाह का दिन कह के पुकारा है? जी हदीस सुना रहा हूं, इन्ना आशूरा यौमन मिन अय्यामिल्लाह, आशूरा अल्लाह के अय्याम में से एक दिन है। कौन सा दिन अल्लाह का होता है? आपसे मुझसे पूछा जाता है आपका दिन कैसा गुजरा, वो दिन बड़ा यादगार था, वो दिन था, वो दिन थे, यानी जिस दिन को मेरी जिंदगी हमेशा याद रखे वो मेरा दिन है। अल्लाह के दिन का मतलब यह है कि जिस दिन अल्लाह है साबित हो जाए, जिस दिन ये बात रोशन हो जाए कि अल्लाह है, वही दिन अल्लाह का दिन है। अब सबसे ज्यादा जिस दिन अल्लाह है समझ में आया है उनमें से एक दिन आशूर का दिन है, एक दिन सुलह हुदैबिया का दिन है, एक दिन फतेह मक्का का दिन है, एक दिन नबी मुकर्रम की हिजरत का दिन है। अंबियाए किराम के जमाने में हर वो दिन जिस दिन अल्लाह है समझ में आया है वो दिन अल्लाह का दिन है। और सबसे बड़ा दिन अल्लाह का, जो वैसे भी बड़ा हो गया इसलिए कि 72 लाशें उठाने के लिए एक दिन से ज्यादा दिन चाहिए, मगर चाश्त के वक्त से लेकर असर तक हुसैन ने सारे लाशें उठा लिया। ये अल्लाह का दिन कितना बड़ा हो गया, ये दिन खत्म ही होके नहीं दे रहा, इसलिए कि हुसैन जब चाहेंगे अल्लाह उस दिन को तमाम करेगा। एक लाशा लाना, फिर दूसरा लाशा ले जान लाने के लिए जाना, और हर लाशे पर उस लाशे से वाबस्ता बीबी से और उस लाशे से वाबस्ता वारिस से बात करना, उसे तसल्ली देना, उसे हौसला देना, उसे हिम्मत बंधाना, मगर दिन है कि तमाम होके नहीं दे रहा। लगता यह है कि अल्लाह ने हुसैन से कह दिया था, ए हुसैन जब तुम चाहोगे तब आना,
जब तुम चाहोगे ये दिन तमाम होगा। और जब इमाम हुसैन ने चाहा तो तीर बरसने लगे, नेजे लगने लगे, बर्शियां लगने लगी, पत्थर लगने लगे, और किसी के पास कुछ भी नहीं था तो वो इमाम हुसैन को करबला की गर्म रेत फेंक कर इमाम को घोड़े से गिराना चाहता था। अजरकुमल्ला, अल्लाह आपको किसी गम में न रुलाए। हज़रतारो, जो कुछ बयान हो वो ऐसी मुश्तरका गुफ्तगू हो जो सुन्नी शिया दोनों को काबिल कबूल हो। इमाम हुसैन नबी के नवासे हैं। नबी के मौजज़ात में एक मौजज़ा ये था, मैं जिसे नक्कन साहब ने मशगला कहा है, एक मौजज़ा ये था कि नबी जब किसी सवारी पर बैठ जाते थे ना तो लम यहरिम वलम यसिन, न वो बूढ़ी होती थी न वो बीमार। नबी की सवारियाँ जिस सवारी पर भी बैठे, खच्चर पर बैठे, नाके पर बैठे, घोड़े पर बैठे, एक गधा भी नबी मुकर्रम से आपने उस पर सवारी फरमाई जिसका नाम याफूर है, जिस सवारी पे सरकार बैठ चुके थे ना एक दफ़ा भी, वो बूढ़ी ही नहीं होती थी। हदीसें हैं हमारे पास, रिवायतें हैं, सुन्नी शिया ने लिखा है, ना वो बूढ़ी होती थी ना बीमार। घोड़ों की उम्रें 30-35 साल ज़्यादा से ज़्यादा हैं, वरना 20-25 साल में घोड़ा मर जाता है। 40 साल का कोई घोड़ा आपको मिल जाए शायद कारनामा होगा कि आपने ऐसा कोई घोड़ा ढूंढ लिया जिसकी उम्र 40 साल है जी। करबला का वाकया नबी की रहलत के 50 साल बाद हुआ है, और करबला में इमाम हुसैन का घोड़ा जो नबी का घोड़ा था वो 50 साल बाद भी जवान है। इमाम हुसैन की सवारी जुलजना, क्योंकि नाना ने नवासे को वो हदिया दिया था, तो क्योंकि नबी उस पर बैठे थे इस वजह से वो करबला में भी 50 साल बाद जवान नजर आ रहा है। अब सुनेंगे मुसीबत क्या थी। मुसीबत ये थी कि जब हुसैन घोड़े से गिर गए, सख्त जुमला कहने जा रहा हूं मैं, अभी अगर मेरे माँ बाप, मेरी नस्लें, हमारी सारी कायनात इमाम हुसैन की जूतियों से लगी हुई खाक के जर्रों पे कुर्बान, हमारी हैसियत क्या है, हम हैं कौन, हम हैं क्या, अगर मैं इस वक्त मिंबर से गिर जाऊं तो ये जवान आगे बढ़कर मुझे सहारा देगा, वो भाई आगे बढ़ के मेरा मामा मुझे देगा, वो मुझसे कहेगा मौलाना क्या हो गया था, हर शख्स आगे बढ़कर हमदर्दी करेगा, कुर्बान जाए जहरा के लाल पर। इमाम हुसैन घोड़े से गिर नहीं रहे, गिराए जा रहे, यानी हर शख्स ये चाहता है कि हुसैन को गिरा दिया जाए। और सुनेंगे अज़ादारों के कैसे दुश्मन ने इमाम हुसैन को गिराया है, इमाम के सीने में 3 फनों का तीर मारा, वो तीर इमाम की कमर से निकल रहा था। इमाम ने बहुत चाहा कि उसे वापस बाहर निकालें, मगर वो तीर वापस नहीं आता था, तो इमाम ने उसकी चोप को तोड़ा, उसकी डंडी को तोड़ा, और फिर घोड़े से कहा ऐ ज़ुलजना अब मुझसे तेरी पूंछ पे बैठा नहीं आता। अज़रकुमल्ला, अज़रकुमल्ला, जिनके मजहब में रोना जायज है वो तकल्लुफ करके ना रोए, अपनी आवाजों को आजाद करेंगे। मैं 2 जुमले कह रहा हूं, जब इमाम हुसैन ने ज़ुलजना की पुश्त को छोड़ दिया और जमीन पर आ गए तो पिसर साद, साद इब्ने अबी वकास का बेटा उमर इब्ने साद इब्ने अबी वकास एक मर्तबा आवाज देकर कहता है खबरदार कोई ज़ुलजना को तीर ना मारे। कहता है मैंने बचपन में नबी को इस पे बैठे देखा, इसे पकड़ कर लाओ मैं तबर्रुक के तौर पर रखूंगा। रोना इसी बात का है कि इन्हें नबी की सवारी याद रही मगर इन्हें नबी का सवार याद नहीं रहा। अज़रकुमल्ला, अज़रकुमल्ला, अल्लाह आपको किसी गम में न रुलाए। इमाम हुसैन तो खुद नबी पर बैठते थे ना, नबी के दोष पे बैठते थे, नबी के सीने पे बैठते थे, नबी की आगोश में रहते थे। इन्होंने हुसैन को मार दिया मगर कहने लगे ज़ुलजना को कोई तीर ना मारे। सुनेंगे सिपाही आगे बढ़े ज़ुलजना को पकड़ने के लिए, मगर ज़ुलजना हर एक को अपने करीब आने से रोकता था, अपने पैरों से सुमों से जख्मी करता था। 2-2 4-4 करके सिपाही जाते रहे, 80 सिपाहियों को ज़ुलजना ने जख्मी किया। जब इतने जख्मी हो गए तो फिर आवाज देकर कहा गया खबरदार अब पीछे हट जाओ, देखो ये करता क्या है। सुनेंगे
जब सिपाहियों को जुलजना ने दूर हटते हुए देखा तो इसने दाएं बाएं देखना शुरू किया। इसे याद आया कि हुसैन को कहीं और उतारा और ये दौड़ा उसी तरफ जहां इमाम हुसैन को उतारा। मगर अजादारों, इसे पहुंचने में देर हो गई थी, इमाम की गर्दन को काटा जा चुका था, इमाम के सर को काटा जा चुका था, लाशें बिखरे हुए थे। ये हर लाशें पे जाता था और लाशें को सूंघता और हर लाशें को ऐसे सूंघता था जैसे अपना फूल तलाश कर रहा हो। और सुनेंगे, उसी लाशें पे रुका जो हुसैन का लाशा था। इमाम की रगों से खून निकल रहा था, इसने अपनी पेशानी को हुसैन के खून से रंगीन किया और जमीन करबला पर ऐसे पैर मारने लगा जैसे जैसे मातम कर रहा हो, और गले गले से ऐसे आवाज निकालने लगा जैसे नौहा पड़ रहा हो। बस आखिरी जुमले मेरे आज के खिताब के, और फिर दौड़ा है खैमों की तरफ। अज़ादारों, आपने बहुत सुना होगा कि बेटियों को बाप से प्यार होता है, बाप भी बेटियों से बड़ा प्यार करते हैं। मैंने करबला के मक्तल में देखा, जुलजना ढूंढ रहा था सकीना कहां, उसी खेमे पे जाके रुका जिस खेमे में जनाबे सकीना थी। जब पैरों की आहट सुनी तो बीबी बाहर आई और बीबी ने घोड़े को खाली खड़ा देखा तो घोड़े के सर पर गर्दन पर हाथ रखा और एक जुमला कहा, या जवादा अभी हल सुतिया अभी हम कतला चाना। ए मेरे बाबा के बाबा घोड़े, मुझे इतना बता दे पानी पिलाकर मारा, मेरा बाबा प्यासा बहुत था। अल्लाह लानतुल्लाह अलल कामिल जालिमीन, या अल्लाह इन आवाजों पर रहमत, रोने वालों की तौफीकात में इजाफा फरमा। मरहूमीन मफ़ूरीन जिनके नाम कल भी लिए गए आज भी, या अल्लाह इन तमाम मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, इनके दर्जात को बुलंद फरमा। हमारे इस वक्त मौजूद ज़ायरीन जो मुख्तलिफ ममालिक से उर्दू समझने वाले तशरीफ़ फरमाए हैं, ये सब फ़कीर हैं, ये सब इमाम रज़ा की बारगाह में हाजिर हुए हैं कि अल्लाह अपने इस दरवाज़े से अता करे। ये अल्लाह के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा है, ये नबी के घरों में से एक घर, नबी के हुजरों में से एक हुजरा है। इस दरवाज़े से अल्लाह अता करेगा। ये सब मंगते हैं, फ़कीर हैं, ये सब मांगने आए हैं। या अल्लाह इन सब की झोलियों को, इन सब की गोदियों को, इन सब के दामनों को, इन सब के कशकोलों को या अल्लाह अपने इस दरवाज़े से पुर करके जाने की तौफीक अता फरमा, मांगने का सलीका अता फरमा, बात करने का तरीक़ा अता फरमा, आजजी खाकसारी अता फरमा, इस दरवाज़े पर झुकने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता है शहदाए करबला का, ये सब जो हाथ उठाए बैठे हैं ख़ास हाजतें भी रखते हैं, ख़ास दुआएं भी रखते हैं, परवरदिगारा इनकी ख़ास दुआओं को, इनकी ख़ास हाजतों को पूरा फरमा। हम सब की आक़िबत बख़ैर फरमा, इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा, दुआओं की कबूलियत के लिए, मजलिस में हाज़िरी की कबूलियत के लिए, ज़ियारत की कबूलियत के लिए बुलंदतर सलावात। इल्तमास एक सूरह फातिहा तीन मरतबा, सूरह इख़लास हमारे कुव्वत अली साहब के तमाम मरहूमीन के लिए, आप सब के मरहूमीन के लिए तिलावत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, लम यलिद वलम युलद वलम यकुन लहु कुफुवन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अली मुहम्मद।